with detailed master planning from the world's best master planners. Passing through six states, riding on the backbone of a dedicated freight corridor of 1,483 kilometers, covering a total area of 600,000 square kilometers, touching the lives of 180 million people. Growing around the high-traffic dedicated container railway freight corridor, a global manufacturing and industrial hub encompassing 24 investment regions and industrial areas. It's been a fantastic experience to see how much deep thought has been put into the development in India. Citizens of the present, do you see the magnitude of this vision? Do you realize the endless possibilities of using technology to deliver sustainable prosperity for the citizen? As you watch this, there are many integrated manufacturing cities being developed in six states: Uttar Pradesh, Haryana, Rajasthan, Madhya Pradesh, Gujarat, and Maharashtra. Your present is brimming with optimism. There are vast opportunities to be tapped. In Japan, we have similar industrial corridors, including those Tokyo-Osaka. That industrial corridor played a very important role for economic growth. Under the next five-year development plan, India government is planning to construct $1 trillion infrastructure, out of which 50% will be carried out by PPP basis. So that would offer huge potential for foreign investors, including Japanese investors. This is a remarkably aggressive and exciting opportunity for India and the states involved in that corridor activity to change the future of the country, to change their own future, and to change the future of the people who live and work here. See this? This is the city I live in, where technologies are harnessed for transportation, water is recycled, smart grids renew energy and reuse waste, housing, green areas, walkability, everything is catered to. I live in a prosperous, sustainable city. And it is all because of what you are doing now. Hold on tightly to this vision. Realize its vast potential. Become a partner to it and make it real for the world and... पूरा मैन्युफैक्चरिंग का वो दिखाई दे रहा है। वो सब पर्वत नहीं है, कांग्रेस के है। पूरा कांग्रेस पहली बार देखने पहाड़ दिख रहा है इधर गुजरात में। नहीं, वो पहाड़ नहीं है भाई, पहाड़ नहीं है भाई, माल ढेर किया है, कंक्रीट माल ढेर किया, सही बात है। आज फोटो ले लो, पहाड़ दिखेगा माल नहीं दिखेगा। हां भाई, हम जावता जाए ऐसे भाई, कंप्लीटली बद्दू एक एक। हां, બધા વિડિયો શૂટિંગ ચાલુ છે, બે જણાના, ગુપ્તાજીનું ને પેલા પરવેશજીનું, બેનું, બરાબર, અને હું સમજાવું છું. ઓકે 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 ઓકે. ઇટ ઇઝ 2040 AD એન્ડ આઈ એમ અ સિટીઝન ઓફ ધ ન્યુ ઇન્ડિયા. The world that I live in now is a direct consequence of an initiative that started three decades ago. It transformed the future and created a new paradigm of development for India. Where did it begin? What were the ideas behind it? How did it capture the imagination of millions? And how did these cities of the future come to be? This initiative is where it all began. The Delhi-Mumbai Industrial Corridor. It began in India in 2011. In a nation experiencing growth at unprecedented rates. A country towards which the eyes of the world were turning.
फेज में बनाया जा रहा है। पहले फेज का निर्माण करीब करीब पूरा हो चुका है। जगह जगह साइन बोर्ड लगाए जा चुके हैं। पहले फेज में 28 मंजिल के दो टावर्स बन चुके हैं। इन दोनों टावर्स में कुल 8 लाख वर्ग फीट का ऑफिस स्पेस है। पहले टावर में करीब 60% ऑफिस स्पेस के लिए बड़े बड़े बैंकों ने अपनी बुकिंग भी कर ली है। बैंकों के अलावा कई फाइनेंशियल और कंसल्टिंग फर्म भी यहां अपने ऑफिसेज खोलना चाहती हैं। पहले फेज का निर्माण गिफ्ट वन में हुआ, अब गिफ्ट टू में काम शुरू हो रहा है। ये फेज वन में दो टावर्स, ये दोनों टावर जो देख रहे हैं 120 मीटर हाइट का, मतलब 30 फ्लोर्स का है, ये दोनों रेडी है। फर्स्ट का ऑपरेशन शुरू हो गया है, बस 70% ऑक्यूपाइड है। सेकेंड वाले नेक्स्ट मंथ से शुरू हो जाएंगे। और ये मल्टी लेवल कार पार्किंग हो रहा है जिसका कंस्ट्रक्शन शुरू हो रहा है। इधर क्लब हो रहा है, जितने भी सोशल फैसिलिटी वो हम लोग इंफ्रास्ट्रक्चर, फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर और सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर, इसको हम लोग प्रायोरिटी दे रहे हैं। दूसरे फेज में रिहाइश के लिए बनाई जा रही बिल्डिंग का काम भी शुरू होगा। मोदी के इस ड्रीम शहर में बिल्डिंग खड़ी करने से पहले इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार किया जा रहा है, यानी मूलभूत सुविधाएं। यहां सबसे पहले सड़कों का निर्माण किया गया है, साथ ही पीने के पानी के लिए पूरे शहर में कई वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स लगाए गए हैं और सीवेज सिस्टम भी पहले ही बना लिया गया है। हम आपको दिखा रहे हैं देश का पहला स्मार्ट शहर। आइए अब आपको दिखाते हैं इस शहर में एक बड़ी टनल कैसे बनाई जा रही है और ये टनल किस काम आएगी। मोदी का ये शहर कभी गंदा नहीं होगा, इसके लिए भी खास तैयारी की गई है। यहाँ वेस्ट डिस्पोजल सिस्टम लगाया गया है। कचरा फेंकने के लिए आपको फ्लैट के बाहर बनी एक खिड़की को खोलना है और उसमें कचरा डाल देना है। घर से निकला हुआ कचरा पाइप और फिर टनल के रास्ते सीधे गार्बेज हाउस में पहुंच जाएगा, जहां प्लाज्मा तकनीक के जरिए इस कचरे से बिजली पैदा की जाएगी, यानी आपके घर से निकला कचरा भी आपके काम आएगा। इस शहर की सबसे बड़ी खासियत यह है कि यहां कभी पाइपलाइन या केबल डालने के लिए खुदाई नहीं करनी पड़ेगी। इसके लिए पूरे शहर में यूटिलिटी टनल बनाया जा रहा है। सभी पाइपलाइंस और केबल इन्हीं टनल से होकर गुजरेंगे। शुरू में ही यूटिलिटी टनल बना लें जो कि 7 मीटर वाइड और 7 मीटर हाइट का होगा। आप जिसका इसका अलाइनमेंट देख सकते हैं, रेड लाइन में है ये, जो रेड लाइन आप दिखा रहे हैं, पूरे सिटी में ये बन रहा है। इसी में सभी यूटिलिटी, जितने पाइपलाइंस हैं, केबल्स हैं, इलेक्ट्रिकल केबल, सभी उसमें जाएंगे। अमूमन आपने देखा होगा हमारे शहरों में जगह जगह गड्ढे खोदे रहते हैं किसी न किसी काम के लिए, कभी कोई वायर ले करना है, कभी पाइपलाइन ठीक करनी है। गिफ्ट सिटी में इस तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। स्मार्ट सिटी जब बनेगी तो उसमें इस तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पहले से बनाई जा रही है ये टनल, जो कि करीब 7.5 मीटर चौड़ी और करीब 21